This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Shaheen Group of Institutions, Acharya PU College, KVN University, BNR PU College, Yusan Fabrics Clothes Store, Shweta Dentistry, and by Orbis International School. हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू गोहैश गुलबर्गा। कल रात की मूसलाधार बारिश की वजह से सुपरमार्केट के चप्पल बाजार में जो कॉर्पोरेशन कॉम्प्लेक्स की जो बिल्डिंग है उसका फर्स्ट फ्लोर ज्यादा बारिश आने की वजह से गिर गया। बारिश इतनी तेज थी कि वो बिल्डिंग बारिश का वजन संभाल नहीं पाई। वो बिल्डिंग काफी पुरानी भी थी और फर्स्ट फ्लोर पर जितने लोगों के शॉप्स थे उन्हें थोड़ा बहुत नुकसान भी हुआ है। गोहैश आप लोगों से ये अपील करता है कि आप लोगों के भी अगर कॉम्प्लेक्स ऐसे पुराने कॉम्प्लेक्सेस में हैं तो खास आप उन्हें या तो रिपेयर करें या तो अपनी शॉप्स को कहीं शिफ्ट कर लें। छोटा नुकसान बड़े नुकसान से बेहतर है। थैंक यू फॉर वॉचिंग गोहैश गुलबर्गा। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, Shaheen Group of Institutions, Acharya PU College, KVN University, BNR PU College, Yusan Fabrics Clothes Store, Shweta Dentistry, and by Orbis International School.